अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू शाइगल व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे से और खैरियत से होंगे। तो मॉर्निंग हो गई है और आज मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया है बहुत ही ज़्यादा यमी ये आलू के पराठे और ये रही मेरी चाय। तो मैं ब्रेकफास्ट करके फिर आप लोगों को मिलती हूँ। और आज मेरी बहन एप्पल वॉच का अनबॉक्सिंग करेगी तो वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरी बहन ने वॉच लिया है, एप्पल वॉच लिया है, तो अभी उसकी होने जा रही है अनबॉक्सिंग। तो चलिए आपको भी दिखाते हैं कि ये अंदर से कैसा है। और वैसे तो मेरी बहन ने ब्लैक कलर लिया है, ब्लैक कलर है हाँ, ताकि स्ट्रैप्स है ना, और भी स्ट्रैप्स इसमें कर सके। हाँ, तो ये देखिए आप, पैकेजिंग तो इसकी बहुत अच्छी, बहुत कमाल की है। तो उसने ब्लैक कलर लिया है, अभी देखते हैं अंदर कैसा है। तो ये हो रही है ओपनिंग। ये इसके साथ क्या मिला है? कुछ नहीं, पढ़ने वाला पढ़ने वाला बुकलेट। ओके, ये इसका चार्जर, ये चार्जर इसका आप देख सकते हैं, इसका वायर चार्जर। और ये हमारी वॉच, और ये हमारी मेन वॉच। मैंने बताया था आपको उसने ब्लैक कलर का लिया है, तो ये ब्लैक कलर का है। ओके, और इसका बैंड, वो इसका स्ट्रैप इसका इधर है। ओके, तो ये रहा, किधर है? तो ये रहा इसका स्ट्रैप। स्ट्रैप। ये क्या होता है, इसमें दो तरह के दिए रहते हैं। एक बड़ा, जिनकी कलाई बहुत मोटी होती है, बट मेरे लिए तो ये चलेगा क्योंकि ये थोड़ा छोटा है ना। हाँ, और इसको आप फ्रेंड्स चेंज भी कर सकते हैं। इसका जो बैंड, जो स्ट्राइप है, वो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। हर जगह अवेलेबल है। मैंने तो शीन पे देखा था, वहाँ पर भी बहुत अच्छे अच्छे थे। और ये मेरी बहन लगा रही है। ओके, तो अभी फ्रेंड्स हम लोग निकल गए हैं BLS ऑफिस के लिए, क्योंकि आज 7 फरवरी है और हम लोगों को BLS ऑफिस जाना था। जैसे मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था, जो अल रीम आइलैंड में है। आज हम लोगों को अपॉइंटमेंट मिली थी, तो हम लोग वहीं पर जा रहे हैं और अभी वहाँ पर जाके देखते हैं कैसा है, क्या है और किस तरह से होता है। लास्ट टाइम तो हम लोगों को BLS ऑफिस गए थे मुरूर रोड, वहाँ हो नहीं पाया था, तो आज हम लोग रीम आइलैंड जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पर आ गए और हम लोगों का काम हो गया है ख़त्म, क्योंकि मैं अंदर का शूट नहीं कर पाई, तो मैंने बाहर का ये ले लिया है। आप ये देख सकते हैं, मैंने टाइमिंग वगैरह शूट कर लिया है। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, अगर आप BLS ऑफिस जाते हैं, चाहे वो मुरूर रोड हो चाहे अल रीम आइलैंड हो, तो आप फॉर्म फिल करके लेके जाइए। जो आप इंडिया में रहते हैं वहाँ की आपको डिटेल्स उसमें फिल करनी रहती है। अगर आप यहाँ पर कराते हैं तो आपको 30 दिरहम पे करना पड़ेगा। घर से करके लाते हैं तो आपका कम में हो जाएगा। आई होप आपको ये हेल्पफुल लगेगा। और आपको एक बात बताना था फ्रेंड्स, हम लोग जब रीम आइलैंड आए और BLS के ऑफिस में, तो हम लोगों को ये मिला था, ये टिकट था फ्रेंड्स। ये टिकट था गाड़ी का, जो हम लोगों को पे करना था। अगर आप 1 घंटे के लिए गाड़ी लगाते हैं तो फ्री है, अगर 1 घंटे से ज़्यादा लगाते हैं तो आपको पे करना पड़ेगा। तो ये भी मैं आपको बता देती हूँ। ये आप देख सकते हैं, मेरी बहन पे कर रही है। फिर ये सारा काम ख़त्म होने के बाद गाइस हो गई थी रात, तो हम लोगों को भूख लगी थी, तो फिर हम लोगों ने सोचा अल इब्राहिमी खाना खाने के लिए जाते हैं। तो हम लोग फिर अल इब्राहिमी खाना खाने के लिए गए, क्योंकि घर पे मैंने और मेरी बहन ने ब्रेकफास्ट किया था और दोपहर को लंच भी नहीं किया। बहुत भूख लगी थी, बहुत लेट भी हो गया था, तो हम लोग यहाँ पर आ गए। यहाँ आप देख सकते हैं, ये बहुत पुराना अल इब्राहिमी रेस्टोरेंट है। यहाँ पर हम लोग बहुत बार खाना खा चुके हैं। यहाँ का खाना भी हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है, पाकिस्तानी, इंडियन, सारा खाना मिलता है यहाँ पर। तो अभी हम लोग जा रहे हैं ऊपर, क्योंकि ऊपर का जो एरिया है वो फैमिली एरिया है। नीचे भी आप बैठ सकते हैं, बट हम लोगों को ऊपर ज़्यादा कंफर्टेबल लगा, क्योंकि वो फैमिली एरिया था। तो हम लोग ऊपर जा रहे हैं। अभी ऊपर जाके देखते हैं कैसा है और खाने में क्या है, क्या खाने में खाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बूफे भी है। अगर आपको पार्टी वगैरह करना है या बर्थडे सेलिब्रेट करना है, वो भी आप यहाँ पर
आप बुकिंग करके कर सकते हो। तो अभी हम लोग जा रहे हैं बैठने के लिए फ्रेंड्स। मैंने बता दिया आपको अल इब्राहिमी के बारे में। तो ये रहा उनका मेन्यू। अभी हम लोग डिसाइड करते हैं क्या खाना है यहाँ पर। यहाँ का फ्रेंड्स खाना बहुत अच्छा होता है, शौरमा भी बहुत अच्छा होता है। जब भी आप लोग आओ तो ट्राई करना यहाँ पर। तो ये आ गया हम लोगों का खाना। हम लोगों ने अचारी चिकन ऑर्डर किया था, रोटी ऑर्डर किया था और अचारी चिकन फर्स्ट टाइम हम लोग यहाँ पर ट्राई कर रहे हैं, देखते हैं कैसा है। पहले तो हम लोगों ने कहीं और का खाया है और बट पहली बार यहाँ पर ट्राई कर रहे हैं, देखते हैं कैसा है अचारी चिकन। वो बोल तो रहे थे बहुत अच्छा है और दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। लेट्स ट्राई कैसा है। तो मैं आपको खाकर बताती हूँ कि कैसा है। जब भी आप लोग अल इब्राहिमी के रेस्टोरेंट आओ तो ऑर्डर करना। तो खाना फ्रेंड्स हम लोगों का ख़त्म हो चुका है। आप ये देख सकते हैं हम लोगों ने खाना खा लिया है और अभी हम लोग जा रहे हैं बिलिंग कराने के लिए। यहाँ मेरी बहन बिलिंग करा रही है। बिलिंग कराने के बाद हम लोग घर जाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा थक गए हैं। सुबह मॉर्निंग के निकले हुए हैं हम लोग। और मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था BLS ऑफिस के बारे में और इस वीडियो में भी। तो मुरूर रोड पे फ्रेंड्स जो BLS ऑफिस है उसके बारे में भी बताया। अल रीम आइलैंड में जो ऑफिस है उसके बारे में भी बताया। आई होप आपको मेरा ये भी वीडियो बहुत पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। तो अभी हम लोग फ्रेंड्स घर जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा थक गए हैं और आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़ गाइज़, गुड नाइट, टेक केयर।